हेलो दोस्तों, मैं हूँ उशंको घोष। मेरे साथ है मेरा दोस्त अविरूप घोष। हम आपके पास लेके आए हैं हमारा चैनल आइडियल आइडियाज़। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ये जो नील कलर का थम्स अप वाला बटन है, इसको टैप करने से आप मेरा वीडियो लाइक कर सकते हैं। और यहाँ मिडिल में जो शेयर लिखा है, इससे आप मेरा वीडियो शेयर कर सकते हैं दोस्तों में। और यहाँ पे लाल कलर का जो बटन है, ठीक है, ऐड टू के बिल्कुल नीचे ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है, इससे आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और एकदम नीचे जाके यहाँ पे जो कमेंट्स लिखा हुआ है, यहाँ से आप कमेंट कर सकते हैं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों, मैंने बहुत सारा वीडियो अपलोड किया है, कुछ फ़नी वीडियो, कुछ जैसे कि हाउ टू हैक क्लैश ऑफ क्लैंस, हाउ टू क्रिएट 2 व्हाट्सएप अकाउंट्स इन अ सिंगल मोबाइल, हाउ टू हैक 8 बॉल पूल, कैसे आप मोबाइल में मूवी डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसा बहुत वीडियो अपलोड किया है, तो उम्मीद है आपको सब पसंद आएगा।